Hello, my dear students. This is Swati Chavla. Welcome to my series for CBSE Class 12 Computer Science with Python. In this video, we are going to start our unit Computer Networks. And in this video, we will cover the following topics. We will start with the introduction of computer networks and its advantages. Then we will discuss the switching techniques and the types of networks. So let's start with the definition first. What are computer networks? I split this term into two different words, that means computer and network. Computer you all know, ठीक है? Network means किसी चीज का connection. तो अगर मेरे जो computers हैं उनको मैं connect कर दूँ, तो वो आपका क्या हो जाएगा? एक network. But क्या सिर्फ connect करने से काम चलेगा? हम उसको connect क्यों करते हैं? ताकि हम जो उसमें से resources को share कर सकें. So, computer network is the collection of interconnected computers. So, आपका जो interconnected means जो computers आपस में already connect हैं, हम उसको भी क्या बोलते हैं type का network. और even जो आपके computers separately interconnect हैं, हम उसको दोबारा उन networks को भी हम क्या कर सकते हैं connect कर सकते हैं to form a bigger network. Two computers are said to be interconnected if they are capable of sharing and exchanging information or resources. See, to form the network, minimum we need two computers and maximum there is no limit. ठीक है, एक computer आपका network create नहीं कर सकता. Network create करने के लिए मुझे minimum two computers चाहिए. और उनका main जो task है computer network का, वो आपके connect तभी होंगे, network तभी बनेगा, if they are capable to share the information. Means अगर मुझे information को transfer करना है, resources को share करना है, तो then that means we are to form a network. So as you can see, this is the figure of the computer network. Various devices are connected with this transmission medium. Now let's see the advantages of computer networks. कि why there is a need to create a computer network. My first advantage is resource sharing, reliability, cost effective and communication medium. First we will start with resource sharing. Resource share means it can be your any input or output devices. For example, आप लोगों की computer lab है, ठीक है? उसमें आपके 20 computers हैं. अगर वो standalone computers हैं, means उसका network आपने create नहीं कर रखा है. And you want to take the print out of any file. तो आपको क्या करना पड़ेगा? उस पार्टिकुलर सिस्टम के साथ यू हैव टू अटैच द प्रिंटर. बट अगर मैंने उनका एक नेटवर्क क्रिएट कर रखा है, दैट मींस वो सारे जो कंप्यूटर्स हैं दैट आर इंटरकनेक्टेड. तो अगर मेरे पास एक कंप्यूटर भी है, तो मैं उसको शेयर कर सकती हूँ विद ऑल द कंप्यूटर्स कनेक्टेड इन दैट नेटवर्क. तो दैट मींस आप रिसोर्स को शेयर कर सकते हो, इवन वी कैन शेयर द फाइल्स एज वेल. So resource sharing means to make all programs, data and peripherals. Peripherals means your input and output devices available to anyone on the network. उस network में जो है हम उसको available करा सकते हैं irrespective of the physical location of resource and user. It doesn't matter कि अगर आपको suppose first system है और आपको 10 system का resource share करना है, you can do that, but they must be on the same network. Next advantage is reliability. Reliability means trustworthy. अब पहले definition read करेंगे. Reliability means to keep the copy of a file on two or more different machines. कि मैंने एक file की copy बनाई, उसको मैंने two or different machines पर save करके रख दिया. So if one of them is unavailable, तो हम क्या कर सकते हैं? Suppose एक system मेरा corrupt हो गया, उसकी hard disk corrupt हो गई, window corrupt हो गई. It can be any reason. तो उसके बाद अगर मैंने उसकी कॉपी कहीं पर क्रिएट रखी हुई है सेव, तो मैं उसको वापस से यूज कर सकती हूँ. तो दैट मीन्स माय नेटवर्क इज रिलायबल आल्सो. नेक्स्ट इज कॉस्ट फैक्टर. कॉस्ट फैक्टर इसमें आपको ऑब्वियसली क्या होगा? रिड्यूस, बिकॉज वी आर शेयरिंग द रिसोर्सेज. नेटवर्क सेटअप कॉस्ट लगेगी, दैट यू कैन राइट इट इन डिसएडवांटेज आल्सो.
कि टू क्रिएट अ नेटवर्क वी हैव टू स्पेंड द सेटअप कॉस्ट आल्सो, इंस्टॉलेशन कॉस्ट। बट आप इसको कॉस्ट फैक्टर एज एन एडवांटेज यूज कर सकते हो बाय गिविंग द रीजन कि वी कैन शेयर द रिसोर्सेज। अगर मेरे कंप्यूटर लैब में सपोज 20 कंप्यूटर्स हैं और नेटवर्किंग नहीं है, तो वी हैव टू टेक सेपरेट प्रिंटर्स, सेपरेट आउटपुट डिवाइसेस फॉर ईच कंप्यूटर। बट अगर मैंने नेटवर्क क्रिएट कर दिया है तो वी कैन वर्क विद ओनली सिंगल रिसोर्स। तो इसमें मेरा जो कॉस्ट फैक्टर है वो आपका कॉस्ट क्या हो जाएगी, रिड्यूस। इट मीन्स इट ग्रेटली रिड्यूसेस द कॉस्ट सिंस द रिसोर्सेज कैन बी शेयर्ड। हम रिसोर्सेज को इसमें शेयर कर सकते हैं। माई लास्ट एडवांटेज इज कम्युनिकेशन मीडियम। कम्युनिकेशन मीन्स आपस में कम्युनिकेट करना, मीडियम इज किसी मीडियम के थ्रू। इसमें आपका क्या मीन्स वन कैन सेंड मैसेज एंड वट एवर द चेंजेस एट वन एंड आर डन कैन बी इमीडिएटली नोटिस अदर। कि अगर मेरे पास सपोज टू सिस्टम्स हैं, एक एंड पर मैंने कुछ चेंजेस किए, अगर वो नेटवर्किंग में कम्युनिकेशन मीडियम के थ्रू कनेक्ट हैं, तो आपके दूसरे एंड पर भी वो चेंजेस एप्लीकेबल होंगे। इसका एग्जाम्पल आप बैंकिंग से ले सकते हैं, उसमें काफी ब्रांचेस होती हैं। सपोज आपका एक पीएनबी बैंक है, उसकी मल्टीपल ब्रांचेस हैं। अब विद इन अ सिटी दैट वी विल डिस्कस कि एक वो मैन नेटवर्क होता है। तो सपोज करो आपने एक ब्रांच में पैसे जो भी आपका अमाउंट है वो डिपॉजिट किया, तो क्या अगर हम दूसरी ब्रांच में जाकर अमाउंट चेक करें तो क्या उसका इफेक्ट नहीं शो होगा? होगा। दैट मीन्स वो आपके आपस में क्या एक सेंट्रल कंप्यूटर पर डेटा स्टोर है, आपकी ट्रांजेक्शंस क्या हो रही है, अपडेट। नेक्स्ट वी विल डिस्कस द टाइप्स ऑफ नेटवर्क। वी आर हैविंग फोर टाइप्स ऑफ नेटवर्क। फर्स्ट इज पैन, पर्सनल एरिया नेटवर्क। देन वी आर हैविंग लैन, लोकल एरिया नेटवर्क। Then MAN, Metropolitan Area Network, and last is WAN, Wide Area Network. Now we will discuss these type of networks one by one. First is my PAN, Personal Area Network. आप सबने अब तक अपना डेटा ट्रांसफर किया होगा फ्रॉम मोबाइल फोन टू लैपटॉप, फ्रॉम वन कंप्यूटर टू अनदर कंप्यूटर। वो काफी स्मॉल रेंज में होता है। वो कौन सा नेटवर्क होता है? पर्सनल एरिया नेटवर्क। ठीक है, a personal area network is a computer network organized around an individual person. It generally covers a range of less than 10 meters. Suppose me and my friend are sitting here and I want to share some pictures with Bluetooth. So that is also an example of personal area network. It can be your wired means with cable or wirelessly. Ab cable ke through kaise ho sakta hai? With the help of data cable you can transfer the data. अगर मुझे फोन से अपने लैपटॉप में कोई डाटा ट्रांसफर करना है तो वी कैन ट्रांसफर विद द हेल्प ऑफ डाटा केबल आल्सो। दैट मींस देयर वी हैव क्रिएटेड अ वायर्ड नेटवर्क विद द हेल्प ऑफ केबल। और वायरलेस यू कैन यूज वाईफाई वायरलेस कनेक्शन और इवन ब्लूटूथ टू ट्रांसफर द डाटा। इसकी जो रेंज है दैट इज लेस देन 10 मीटर्स। दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ पर्सनल एरिया नेटवर्क। In personal area network, we can transfer data from one laptop to another, from one phone to another phone, from one phone to PC. The next type of network is LAN network. The full form of LAN is local area network. Iski range aapki jo personal area network hai usse thodi zyada hoti hai. Personal area network ki range kya beta, within 10 meters. Or if I am talking about LAN, to uski range kya hoti hai, within 5 kilometers. It is a network that is confined to a relatively small area. जो आपकी स्कूल की लैब्स होती है, कंप्यूटर लैब्स, ऑफिस बिल्डिंग, स्कूल बिल्डिंग्स, वहां पर जो हमारा नेटवर्क यूज होता है दैट इज LAN, लोकल एरिया नेटवर्क। इट इज जनरली लिमिटेड टू अ ज्योग्राफिक एरिया सच अ स्कूल लैब हो गई, ऑफिस बिल्डिंग हो गई, वहां पर जो आपका नेटवर्क क्रिएट होता है दैट इज LAN. It is generally privately owned networks over a distance not more than 5 km. The hardware as well as software resources are shared through LAN. Since LAN is a type of network, हमने network में क्या पढ़ा, we can share resources, तो आप इसमें अपने hardware और software resources को share कर सकते हो. In LAN, one computer is designed as a, designated as a file server. Means, हम एक computer, suppose मेरे पास LAN है, ठीक है, एक network बनाया, उसमें से मैं किसी एक कंप्यूटर को एक सर्वर बनाऊंगी। और वो सर्वर होता क्या, बेसिकली एक कंप्यूटर ही होता है
बट उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, स्टोरेज कैपेसिटी, उसका जो प्रोसेसर होगा वो काफी हाई होता है, तो हम उसको क्या बना देते हैं, सर्वर। तो बाकी जो आपके सिस्टम्स हैं वो आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, हम डेटा को ट्रांसफर शेयर कर सकते हैं। वन कंप्यूटर इज डेजिग्नेटेड एज फाइल सर्वर विच स्टोर्स ऑल द सॉफ्टवेयर दैट कैन बी शेयर बाय कंप्यूटर्स अटैच्ड टू दैट नेटवर्क। नाउ नेक्स्ट इज वर्क स्टेशन। वर्क स्टेशन क्या होता है, यू विल रीड दिस टर्म इन योर बुक्स ऑल्सो इवन वर्क स्टेशन। ठीक है, अगर मेरा सपोज लैब में 20 कंप्यूटर्स हैं या कोई ऑफिस बिल्डिंग में 20 कंप्यूटर्स हैं, अगर वहां पर नेटवर्किंग नहीं है, कोई हमने नेटवर्क क्रिएट नहीं कर रखा, तो आपके जो स्टैंड अलोन कंप्यूटर्स हैं हम उसको क्या बोलेंगे, कंप्यूटर्स। बट जैसे मैं उन कंप्यूटर्स का एक नेटवर्क फॉर्म कर दूंगी तो दैट कंप्यूटर विल बी कॉल्ड एज द वर्क स्टेशन। मीन्स अ वर्क स्टेशन इज अ कंप्यूटर विद इन द नेटवर्क। Computers connected to the server are called workstation. This is an example of LAN, that is local area network. ये आपका main server है, बाकी systems क्या है, you can say as clients or you can say as the workstation also. These are your workstations. ये आपस में किससे connect है, hub or switch. That this is also we'll discuss in our next video. कि hub or switch क्या होता है? This is also a form of LAN. It's not necessary कि हम जब भी LAN बनाए तो उसमें आपका एक सर्वर होना जरूरी है। No, आप without creating a server भी आप जो है अपना LAN network create कर सकते हो। Next is MAN. अब MAN की जो रेंज होगी वो bigger than the LAN. सबसे पहले कौन सा पड़ा, PAN, personal area network. After that LAN. तो जो LAN की रेंज है that will be bigger than the PAN. After that we are studying MAN, metropolitan area network. इसकी रेंज आपकी लैन से क्या होगी, ज्यादा। मेट्रोपॉलिटन मींस विद इन अ सिटी जो हमारा नेटवर्क होगा दैट इज कॉल्ड एज मैन। मैन इज द नेटवर्क्स कवर अ ग्रुप ऑफ नियर बाय कॉर्पोरेट ऑफिसेस और अ सिटी। आपके जो विद इन द सिटी हम नेटवर्क फॉर्म करते हैं दैट कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ मैन। इट रेफर्स टू द नेटवर्क दैट इज स्प्रेड ओवर एन एरिया एज बिग एज सिटी। नाउ सी, हम डिफरेंट लैंस को कनेक्ट करके भी अपना मैन बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब मैंने क्या बोला, मैन क्या, विद इन अ सिटी जो आपका नेटवर्क है। ठीक है, सपोज मेरे ऑफिस की 4 ब्रांचेस हैं, विद इन अ सिटी 4 ब्रांचेस हैं, उन 4 ब्रांचेस पर मेरा एक लैन नेटवर्क क्रिएट हुआ हुआ है। उन लैन नेटवर्क से मैंने फर्दर क्या क्रिएट कर दिया, अपना मैन नेटवर्क। नाउ नेक्स्ट टाइप ऑफ नेटवर्क इज वैन, दैट इज वाइड एरिया नेटवर्क। ये आपका होगा, इसका जो स्प्रेड होगा ओवर द लार्ज डिस्टेंस, इट कैन बी अक्रॉस द कंट्रीज और इवन कॉन्टिनेंट्स। दीज आर द नेटवर्क स्पीड स्प्रेड ओवर अ लार्ज डिस्टेंस अक्रॉस कंट्रीज और इवन कॉन्टिनेंट्स थ्रू केबलिंग और सैटेलाइट लाइक अपलिंक्स। केबलिंग के थ्रू भी हो सकता है, जैसे सैटेलाइट हो गई, वायर्ड और वायरलेस दोनों कनेक्शन हो सकते हैं। इट कैन बी अ ग्रुप ऑफ लैंस दैट आर स्प्रेड across several locations and connected together. It facilitates fast and efficient exchange of information at lesser cost and high speed. जो आपका WAN network है, उसको जो setup करने की cost है, वो थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, but जो information को exchange कर रहे हैं, कि all over the world में information को exchange कर रही हूँ, तो उसके लिए जो मेरी cost है comparatively less होगी, और even speed भी क्या होगी, fast. The largest WAN is the internet. जो सबसे बड़ा मेरा वाइड एरिया नेटवर्क है दैट इज इंटरनेट। इट स्प्रेड्स अक्रॉस ऑल ओवर द वर्ल्ड। नाउ वी विल सी द LAN WAN एंड WAN द रिलेशनशिप। सी दिस डायग्राम। सबसे स्मॉल एरिया पर वैसे आपका कौन सा होता है, पर्सनल एरिया नेटवर्क। आफ्टर दैट सी विद इन अ बिल्डिंग वी आर हैविंग LAN लोकल एरिया नेटवर्क। देन विद कनेक्शन ऑफ LANs इवन विद इन द सिटी we are having MAN, metropolitan area network. Then at the very top that is WAN, wide area network. ये आपको सबको connect करेगा, ये MAN को connect करके बन सकता है, MAN जो है further आपका LAN से connect होकर बन सकता है। Now we will see the comparison between LAN and WAN. LAN spread over a small area and WAN spread over a very large area. जो आपकी सेटअप कॉस्ट होगी टू क्रिएट अ नेटवर्क इफ लैन
वो ऑब्वियसली क्या होगी, कम एज कम्पेयर टू वैन. एंड लैन इज यूजली अ सिंगल नेटवर्क, बट वैन जो होता है मेरा दैट इज अ नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स. नाउ वी विल स्टडी द स्विचिंग टेक्निक्स. नाउ सी, अब तक हमने जो टाइप्स ऑफ नेटवर्क पढ़ा, अब तक सिर्फ क्या बोला कि डेटा जो है ट्रांसफर होगा, अब वो किस तरीके से होगा, ठीक है, किस फॉर्म में होगा, दैट विल बी मींस ट्रांसमिशन मीडियम, दैट इज अ डिफरेंट थिंग कि किसके थ्रू होगा. अब मेरा क्या है, डेटा जो ट्रांसमिट होगा क्रॉस नेटवर्क, दैट इज कॉल्ड स्विचिंग टेक्निक्स. वी आर हैविंग थ्री टाइप्स ऑफ स्विचिंग टेक्निक्स, सर्किट स्विचिंग, मैसेज स्विचिंग एंड पैकेट स्विचिंग. नाउ फर्स्ट वी विल स्टार्ट विद द सर्किट स्विचिंग. सर्किट स्विचिंग में क्या होता है, सपोज मेरे पास टू कंप्यूटर्स है जिसमें मैंने डेटा को सेंड करना है, सोर्स टू डेस्टिनेशन. वो डेटा ट्रांसफर करने से पहले एक पाथ क्रिएट करेंगे, उस पाथ के थ्रू ही आपका डेटा क्या होगा, ट्रांसफर. नाउ लेट्स रीड द डेफिनेशन. इन द सर्किट स्विचिंग टेक्निक, फर्स्ट द कंप्लीट एंड टू एंड ट्रांसमिशन पाथ बिटवीन द सोर्स एंड द डेस्टिनेशन कंप्यूटर इज एस्टेब्लिश्ड. एंड टू एंड ट्रांसमिशन पाथ मीन्स अगर ए कंप्यूटर ने बी कंप्यूटर को डेटा ट्रांसफर करना है तो उनके बीच में डायरेक्ट पाथ होगा, ए के थ्रू सी और फिर बी, मीन्स किसी और सिस्टम के थ्रू हम पाथ क्रिएट नहीं करेंगे. एंड आफ्टर क्रिएशन द पाथ वी विल सेंड द मैसेज, देन द मैसेज इज ट्रांसमिटेड थ्रू द पाथ. द मेन एडवांटेज ऑफ दिस टेक्निक इज गारंटीड डिलीवरी ऑफ द मैसेज. अब हमने क्या करा, सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में डायरेक्ट पाथ क्रिएट कर दिया, कनेक्शन एस्टेब्लिश कर दिया, तो इस कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट से मेरे को गारंटी हो जाएगी कि मेरा जो मैसेज है वो पर्टिकुलर नोड तक जो है डेस्टिनेशन है वहां तक डिलीवर होगा. दिस इज मेनली यूज फॉर द वॉइस कम्युनिकेशन. नाउ सी द एग्जाम्पल कि अब मुझे जो है इस कंप्यूटर से इस कंप्यूटर तक डेटा को ट्रांसफर करना. सो वी विल डू दिस इन थ्री स्टेप्स. फर्स्ट वी विल एस्टेब्लिश द एंड टू एंड पाथ और कनेक्शन बिटवीन द टू. अब अगर मुझे इस सिस्टम को इससे ट्रांसफर करना है, हमने पाथ एस्टेब्लिश कर दिया, उसके बाद आपका डेटा ट्रांसफर होगा. डेटा ट्रांसफर होने के बाद उस पाथ को हम क्या कर देंगे, रिमूव. नेक्स्ट इज द पैकेट स्विचिंग. पैकेट स्विचिंग में क्या होता है कि आपका जो आपने डेटा ट्रांसफर करना है दैट विल बी डिवाइडेड इंटू स्मॉल पार्ट्स एंड दो स्मॉल पार्ट्स आर नोन एज द पैकेट्स. दैट्स व्हाई दिस इज कॉल्ड द पैकेट स्विचिंग टेक्निक. इन दिस स्विचिंग टेक्निक फिक्स्ड साइज ऑफ पैकेट, उन पैकेट्स का साइज क्या होगा बेटा, फिक्स, दैट कैन बी ट्रांसमिटेड अक्रॉस द नेटवर्क. नाउ सी द एग्जाम्पल ऑफ पैकेट स्विचिंग. सपोज वी वॉन्ट टू ट्रांसफर द डेटा फ्रॉम दिस सिस्टम टू द सिस्टम. जिससे हम ट्रांसफर करेंगे दैट विल बी योर सोर्स कंप्यूटर. जिस तक ट्रांसफर करेंगे जो उसको रिसीव करेगा मैसेज को, दैट विल बी योर डेस्टिनेशन कंप्यूटर. नाउ सी, अब जो मुझे मैसेज को ट्रांसफर करना है दैट मैसेज आई हैव डिवाइडेड इनटू टू स्मॉल पार्ट्स और दो स्मॉल पार्ट्स आर नोन एज पैकेट्स. तो मैंने यहाँ से देखो पैकेट वन ट्रांसफर किया, इस तक पहुंच गया, फिर मैंने पैकेट टू ट्रांसफर किया, ठीक है. जब मैं, अब देखो डेटा को ट्रांसफर कर रही हूँ पैकेट्स की फॉर्म में, वो पैकेट्स डिफरेंट रूट से होकर जाएंगे, रूट मीन्स पाथ. तो इट मे बी पॉसिबल जो मेरा डेटा है, जो मेरा मैसेज है, वो आपका उस ऑर्डर में ना पहुंचे जिस ऑर्डर में सेंडर ने सेंड किया है. फॉर दैट वी आर हैविंग द TCP/IP प्रोटोकॉल, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल. द मेन टास्क ऑफ TCP/IP प्रोटोकॉल इज टू रीअसेंबल द पैकेट्स और उसको वो कंप्लीट ऑर्डर में करेगा जिस ऑर्डर में वो आए थे. और वो ऑर्डर में कैसे करते हैं, हर एक पैकेट की पैकेट आईडी लिखी होती है. नेक्स्ट इज माय मैसेज स्विचिंग. इन द मैसेज स्विचिंग टेक्निक नो फिजिकल पाथ इज एस्टैब्लिश्ड बिटवीन द सेंडर एंड रिसीवर इन एडवांस. जैसे हमने सर्किट स्विचिंग में किया था, मैसेज स्विचिंग में आपका कोई भी पाथ एस्टैब्लिश नहीं होगा. This is the main concept of message switching, that it is based on the store and forward concept. Store and forward means जो भी data transfer हो रहा है, suppose A ने data transfer करना है B को, that is passing through the route A through to C, C to D and D to B. Suppose वो इस path में transfer हो रहा है,
तो ए के पास डेटेक, ए के बाद डेटेक इसके पास आएगा सी पर, तो सी जो नोड है वो क्या करेगा, स्टोर एंड फॉरवर्ड, फिर डी स्टोर एंड देन फॉरवर्ड, इस तरीके से चलेगा जब तक मेरा डेस्टिनेशन के पास डेटा नहीं चला जाता। दस ईच नोड, नोड मीन्स जो आपका कंप्यूटर सिस्टम होगा नेटवर्क में, ईच नोड रिसीव्स द एंटायर मैसेज, स्टोर्स इन इट एंटायरली ऑन द डिस्क एंड देन ट्रांसमिट द मैसेज टू द नेक्स्ट नोड इफ इट इज नॉट द डेस्टिनेशन नोड। जब वो डेस्टिनेशन के पास पहुंच जाएगा तो उसको वापस से फॉरवर्ड नहीं करेंगे। और कैसे पता लगेगा कि डेस्टिनेशन कौन है, जब हम मैसेज को ट्रांसफर करते हैं तो उस मैसेज पर उस सिस्टम की जो आपका आईपी एड्रेस होता है वो मेंशन होता है। तो हर एक सिस्टम अपना चेक करेगा कि वो की आईडी है या नहीं है। सपोज मेरे लिए वो मैसेज आए, मेरा आईपी एड्रेस में चेक करूंगी, इफ इट इज सिमिलर तो दैट मीन्स दिस मैसेज इज फॉर मी। एज यू कैन सी, अगर इस सिस्टम, दिस इज द सोर्स सिस्टम, इसने कोई डेटा ट्रांसफर करना है डेस्टिनेशन को, ये पाथ हम फॉलो कर रहे हैं, दिस पाथ, ठीक है। तो मैसेज पहले इस सिस्टम यहाँ पर आएगा, इस नोड पर स्टोर एंड फॉरवर्ड, स्टोर एंड फॉरवर्ड, स्टोर एंड फॉरवर्ड, हर एक नोड पर बीच में क्या होगा बेटा, वो मेरा मैसेज स्टोर होगा। नाउ सी द कंपैरिजन बिटवीन द वेरियस स्विचिंग टेक्निक्स। फर्स्ट क्राइटेरिया के हम पाथ किस में एस्टेब्लिश करते हैं, सबसे पहले सर्किट स्विचिंग में। इन सर्किट स्विचिंग ओनली वी कैन एस्टेब्लिश द पाथ इन एडवांस, कि डेटा ट्रांसफर करने से पहले हम पाथ को क्या करेंगे, एस्टेब्लिश करेंगे, कनेक्शन को क्रिएट करेंगे। वेयर एज इन पैकेट स्विचिंग और मैसेज स्विचिंग देयर इज नो नीड टू एस्टेब्लिश द पाथ इन एडवांस। नेक्स्ट इज स्टोर एंड फॉरवर्ड टेक्निक। सर्किट स्विचिंग में आपके पास कोई स्टोर एंड फॉरवर्ड टेक्निक नहीं है, बट इन पैकेट स्विचिंग आपका जो डेटा है वो स्टोर होता है, बट कहां पर, इन द मेन मेमोरी। अब इसका एडवांटेज क्या है मेन मेमोरी में, अगर मेरा डेटा मेन मेमोरी में स्टोर है तो दैट मीन्स मैं उसको इजीली एक्सेस कर सकती हूँ, जो मेरा एक्सेस टाइम होगा दैट विल बी फास्ट। इन मैसेज स्विचिंग इट इज स्टोर्ड ऑन द डिस्क। अब अगर डिस्क में स्टोर है, हार्ड डिस्क में, तो उसका क्या बेनिफिट है, वो आप उसको लेटर ऑन भी यूज कर सकते हो। नेक्स्ट क्राइटेरिया इज मैसेज फॉलोज मल्टीपल रूट्स। सर्किट स्विचिंग में आपका डायरेक्ट डेडिकेटेड पाथ होता है तो मल्टीपल रूट्स फॉलो नहीं होते, बट इन पैकेट स्विचिंग एंड मैसेज स्विचिंग वी आर हैविंग मल्टीपल रूट्स, कि आपका जो डेटा है वो मल्टीपल रूट से जा सकता है। लेट्स सी द एग्जांपल। अब सपोज इसने आपको इसको डेटा सेंड करना है, तो वी कैन फॉलो दिस पाथ और वी कैन फॉलो दिस पाथ ऑल्सो, ठीक है। सेम विद द मैसेज स्विचिंग, सॉरी पैकेट स्विचिंग, हम कोई भी, हम ये वाला पाथ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बट सर्किट स्विचिंग में क्या, हमने एक पाथ एस्टेब्लिश कर दिया कनेक्शन, तो मेरा डेटा सिर्फ उसी पाथ से ट्रांसफर होगा, उसके अलावा नहीं। नेक्स्ट इज ब्लॉक साइज। ब्लॉक मींस कि जो हम डेटा ट्रांसफर कर रहे हैं वो ब्लॉक्स की फॉर्म में हो रहा है, पार्ट्स की फॉर्म में। इन सर्किट स्विचिंग देयर इज नो सच कॉन्सेप्ट ऑफ ब्लॉक साइज, बट इन पैकेट स्विचिंग एंड मैसेज स्विचिंग जो आपका डेटा ट्रांसफर होगा वो ब्लॉक्स की फॉर्म में, बट जो ब्लॉक है उसका मेरे पास कोई लिमिट नहीं है इन केस ऑफ पैकेट स्विचिंग, बट इन मैसेज स्विचिंग we are having the limit on the block size. I hope these concepts are clear to you now. If you are having any doubt, you can write it in the comment section. If you like my video, do press the like button, share your views in the comment section, and don't forget to subscribe my channel and press the bell icon to get the updates of my upcoming videos. Till then, keep watching, keep studying.